ये परिवार एक चूहे को अपने घर लेकर आता है, जहाँ ये लड़का अपने कपड़े उतारकर गलती से इस चूहे के ऊपर फेंक देता है। फिर इस घर की मालकिन उस चूहे सहित कपड़े को वॉशिंग मशीन में डाल देती है, जिससे चूहा भी कपड़ों के साथ उस वॉशिंग मशीन में बुरी तरह फंस जाता है। वॉशिंग मशीन के अंदर धीरे धीरे पानी भरने लगता है और चूहे की सांस अटकने लगती है। वो चूहा हेल्प की गुहार लगाता है, लेकिन हर कोई अपने काम में व्यस्त होता है और उसकी आवाज कोई नहीं सुनता है। तभी चूहे को उस घर की बिल्ली देख लेती है। चूहा उस बिल्ली से मदद की भीख मांग गिड़गिड़ाता है, लेकिन बिल्ली उसकी मदद करने से क्लियर नो बोल देती है और वहाँ से चली जाती है। धीरे धीरे वॉशिंग मशीन का पानी चूहे के सर तक पहुँच जाता है और लगता है कुछ ही देर में चूहा एक बुरी और दर्दनाक मौत का शिकार हो जाएगा। पर उससे पहले अगर आप भी सबसे ऊपर अपने माता पिता को रखते हो तो इस वीडियो को लाइक कर कमेंट में आई लव माई फैमिली लिखिएगा। तो एक टाइम पर ये महिला चूहे को देख लेती है और वॉशिंग मशीन खोलकर उसकी जान बचा लेती है।